दोस्तों ये बंदा यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है जिसमें कि अगर हम अंडे के ऊपर रेड बुल को डाल देंगे तो फेंकने पर भी ये अंडा नहीं फूटेगा। दोस्तों ये सब देखकर इस बंदे को इस बात पर यकीन नहीं होता, तो ये बंदा इस वीडियो को रियल या फेक इसे जानने के लिए इस एक्सपेरिमेंट को घर पर ही ट्राई करने लगता है। दोस्तों सबसे पहले वो एक अंडे को एक गिलास में रखकर उसमें रेड बुल को डाल देता है और वो उसे ऐसे ही काफी टाइम के लिए छोड़ देता है। क्या ये आपके हिसाब से फेंकने पर ये अंडा फूटेगा या नहीं, उसे देखने से पहले अगर आप इंडियन आर्मी को सच्चे दिल से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय हिंद जरूर से लिख देना। तो दोस्तों एंड में ये अंडा फूट जाता है।